हेलो एवरीवन, वेलकम टू आवर चैनल ट्रैप किड्स। आज हम पढ़ने वाले हैं यू साउंड, यानी कि आज हम अपने बच्चों को यू साउंड समझाएंगे, यू का भी साउंड समझाएंगे और 2 लेटर और 3 लेटर को भी समझाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये है यू साउंड 3 लेटर वर्ड्स। सबसे पहले मैं आपको हर वीडियो में बताती हूँ, जब भी हम अपने बच्चों को 3 लेटर वर्ड्स पढ़ाते हैं तो उससे पहले हमें 2 लेटर वर्ड्स को पढ़ाना है और उसमें यू का साउंड बच्चे को समझाना है। यू का साउंड होता है अ, तो ये है यू का साउंड अ और ये जी। अंक, अ म, अम, अ न, अन, अ ट, अट। बी का साउंड होता है ब, ब अग, बग। ये मैंने आपको साउंड बताया था अभी। बी का साउंड ब, यू का साउंड अ और जी का साउंड ग, बग। एम, यू, एम। एम, यू और एम का साउंड होता है अम, तो मम। यू और एन का साउंड होता है अन। बी का साउंड ब, अन, बन। यू टी का साउंड होता है अट। एच का साउंड होता है ह, ह अट, हट। एस का साउंड होता है स और यू और एन का साउंड मैं आपको बता चुकी हूं अन, स, अन, सन। यू और जी का साउंड होता है अग। एम का साउंड होता है म, मग। हमें अपने बच्चों को 3 लेटर वर्ड्स पढ़ाने से पहले 2 लेटर वर्ड्स को पढ़ाना बहुत ज़रूरी है, ताकि उसे जोड़ने में आसानी हो। और 2 लेटर वर्ड्स पढ़ाते वक्त भी हमें ध्यान रखना है कि बच्चों को साउंड्स बहुत अच्छे से क्लियर हों, ताकि जब बच्चे 2 या 3 लेटर्स को पढ़ना स्टार्ट करें तो वो उसे बहुत ईजिली पढ़ पाए। अगर आप अभी तक अपने बच्चों को 3 लेटर वर्ड्स 2 लेटर वर्ड्स नहीं पढ़ा पा रहे हैं तो उसका रीज़न है साउंड्स। तो आपको अपने बच्चों को फोनिक साउंड ज़रूर पढ़ाने हैं। अगर आपको नहीं पता फोनिक साउंड क्या है तो मैंने उसके ऊपर वीडियो बनाई है, आप उसे ज़रूर देखें। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू। थैंक्स फॉर वॉचिंग।